हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू आवर चैनल डेली हेल्थ टिप्स। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इसे वन टाइम सब्सक्राइब कीजिए। ये बिल्कुल फ्री है एंड बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे सभी कंप्लीट हेल्थ गाइड वाली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल सकें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी उबासी यानी कि जमाही का बार बार आना किन बीमारियों का लक्षण होता है और साथ ही उबासी को रोकने के असरदार उपाय भी बताऊंगी। जी हाँ दोस्तों, यूँ तो उबासी एक सामान्य शारीरिक प्रक्रिया है और हमारे दैनिक जीवन का हिस्सा भी है। हम दिन में कम से कम एक बार उबासी ज़रूर लेते हैं और उबासी से शरीर में ऑक्सीजन की कमी की भरपाई होती है। दरअसल दोस्तों, जब लंग्स को पंप करने के लिए पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलती है तो वो मुंह से उबासी के ज़रिए ऑक्सीजन की भरपाई करता है और इस तरह से दिमाग अपने वॉल्स को ठंडा रखने के लिए उबासी लेता है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। रिसर्च के अनुसार उबासी ना सिर्फ नींद आने या फिर बोरियत का संकेत है, बल्कि दोस्तों ये हमारे दिमाग के तापमान को नियंत्रण में रखती हैं। वैसे दोस्तों, हमारे शरीर की बनावट और सटीक कार्यविधि कुछ इस तरह से है कि हमारे नहीं चाहते हुए भी उबासी आने पर एकाएक मुंह खुल जाता है और इससे दिमाग को ठंडक तो मिलती ही है, साथ में दोस्तों चेहरे की मांसपेशियों में भी खिंचाव होता है। लेकिन दोस्तों, यदि आपको बार बार उबासी आने की समस्या है तो दोस्तों इसके और भी कई तरह के हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी इसका कारण बन सकते हैं। तो इसीलिए आइए जानते हैं उबासी आने के कारण क्या होते हैं। दोस्तों, थकान के कारण उबासी की समस्या लाजमी हो जाती हैं। इसके अलावा भी अगर देखा जाए तो शरीर में ऑक्सीजन की कमी होना भी उबासी का कारण होता है और दोस्तों लीवर ख़राब हो जाने की वजह से ज़्यादा थकान महसूस होने लगती है। इस वजह से भी अधिक उबासी आती हैं और दोस्तों दिन में कई बार जमाही का आना हाइपोथायरॉयड डिजीज़ की निशानी भी होती हैं। जी हाँ दोस्तों, शरीर में थायराइड हार्मोन के कम बनने से ऐसा होता है और दोस्तों कई बार तो हमारे शरीर में खून की कमी यानी कि एनीमिया की बीमारी की वजह से भी आपको ये प्रॉब्लम होती है। साथ ही ज़्यादा दवाइयाँ खाने की वजह से भी आपको बार बार जमाई आने लगती हैं और दोस्तों इससे फेफड़े संबंधी रोगों का खतरा भी बढ़ जाता है और दोस्तों ज़्यादा तापमान की वजह से शरीर का ताप बढ़ जाता है जिससे भी उबासी आने लगती हैं और दोस्तों डॉक्टर्स का मानना है कि दिल और साथ ही हमारे फेफड़े यानी कि लंग्स की बीमारियों के कारण भी ज़्यादा उबासियाँ आने लगती हैं और जब दिल और साथ ही फेफड़े सही तरह से काम नहीं करते हैं तो अस्थमा की समस्या होने लगती हैं। ऐसे में दोस्तों अगर समय रहते इनका ट्रीटमेंट ना कराया जाए तो स्थिति और भी ज़्यादा ख़राब हो सकती हैं और दोस्तों तनाव के कारण ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है और साथ ही दिल की धड़कन भी कम हो जाती हैं। ऐसा होने पर ऑक्सीजन ब्रेन तक नहीं पहुंच पाता है। इस स्थिति में उबासी के ज़रिए शरीर में ऑक्सीजन पहुंचती है और दोस्तों ज़्यादा उबासी आना डायबिटीज़ में हाइपोग्लाइसीमिया का शुरुआती संकेत होता है और जब शरीर में ब्लड ग्लूकोज का स्तर कम हो जाता है तो हमें बार बार उबासी आनी शुरू हो जाती हैं। ऐसे में अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं और आपको ज़्यादा उबासी आ रही है तो एक बार डॉक्टरी चेकअप ज़रूर करवा लीजिए। तो दोस्तों अब आपने जान लिया है हमें बार बार उबासी क्यों आती है और ये किन बीमारियों के लक्षण हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब जान लेते हैं बार बार आने वाली उबासी से छुटकारा पाने के उपायों के बारे में। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आप भरपूर पानी पीजिए। जी हाँ, जमाही आने का कारण आपकी थकान यानी कि स्ट्रेस भी होती है। जी हाँ, ऐसे में फ्रेंड्स अगर आप भरपूर मात्रा में पानी पीते हैं तो आप दिन भर अपने आप को काफ़ी ज़्यादा तरोताज़ा यानी कि फ़्रेश महसूस करेंगे और साथ ही आपके बॉडी को हाइड्रेट करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। और साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि बॉडी हाइड्रेट होने के चलते आपको थकान महसूस नहीं होगी और साथ ही यानी कि जमाई से आपको दूरी बनाए रखने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। इसीलिए फ्रेंड्स आप दिन भर भरपूर पानी पीते रहिए। दोस्तों उबासी से छुटकारा पाने का दूसरा उपाय है आप खुलकर सांसें लीजिए। जी हाँ दोस्तों, हमारे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा ना पहुँच पाने के कारण हमें उबासी की समस्या होती हैं। इसीलिए आप सांस लेने में कंजूसी ना करें और दोस्तों आप खुलकर सांसें लीजिए। इससे आपके शरीर में ऑक्सीजन भरपूर मात्रा में प्रवाह कर सकेगा और दोस्तों इस तरह से आप उबासी से बचे रह सकते हैं। इसीलिए फ्रेंड्स आप हमेशा खुलकर सांसें लीजिए। और साथ ही तीसरा उपाय ये है कि दोस्तों आप तनाव से खुद को दूर रखिए। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है।
तनाव के चलते आपको कम नींद और सती कई तरह की समस्याएं आती हैं और दोस्तों इस वजह से जम्हाई से गुजरना तो आपके लिए लाजमी है। इसीलिए आप अपने आप को तनाव और सती तन्हाई दोनों से ही दूर रखिए। दोस्तों चौथा उपाय ये है कि आप देखा देखी से बचें। जी हाँ फ्रेंड्स, इसे हम संगति का असर भी कह सकते हैं। मान लीजिए कोई आपके सामने बैठा है और उसे अक्सर उबासी आती रहती हैं और आप भी उसके साथ अपना काफ़ी समय व्यतीत करते हैं, तो धीरे धीरे से यही आदत आपको भी हो सकती है। इसीलिए फ्रेंड्स आप उन लोगों के साथ अपना ज़्यादा टाइम ना बिताएं जो कि दोस्तों अक्सर जम्हाई यानी कि उबासी लेने लगते हैं। अगर आप इनके साथ अपना ज़्यादा समय व्यतीत करते हैं तो आपको भी उबासी की प्रॉब्लम हो सकती है। और दोस्तों उबासी से छुटकारा पाने का छठवां उपाय है आप बोरियत से बचें। जी हाँ, बोर होने की स्थिति में भी आपको अधिकतर बार उबासी यानी कि यॉर्निंग ज़्यादा आती हैं। ऐसी स्थिति में थोड़ी देर काम से ब्रेक लीजिए और अपनी चेयर से उठें। यानी अगर आप एक ही काम को करते हुए थक जाएं तो ऐसे में आप थोड़ी देर के लिए टहल लें यानी कि वॉक कर लीजिए या फिर थोड़ा सा आराम कर लीजिए। इससे आपको इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। और साथ ही दोस्तों सातवां उपाय ये है कि आप मोटापे से बचें। जी हाँ, अगर आपका वज़न निरंतर बढ़ता जा रहा है यानी आप मोटापे का शिकार हो चुके हैं तो आपको दिन भर कई बार उबासी आ सकती है। इसीलिए फ्रेंड्स आप अपने मोटापे को कम कीजिए और साथ ही एक्सरसाइज भी ज़रूर कीजिए। दोस्तों आठवां उपाय ये है कि आप अपने आप को एक्टिव रखिए। जी हाँ, आलस्य भी उबासी यानी कि यॉर्निंग का सबसे बड़ा कारण होता है। दरअसल दोस्तों आलस्य की वजह से हमारे दिमाग को कुछ समझ नहीं आता है और वो अपना काम सही ढंग से नहीं कर पाता है, जिसका रिज़ल्ट ये होता है कि आपको थकान, चिड़चिड़ाहट आदि महसूस होती है और आपको हमेशा सोने का मन रहता है। इसकी वजह से आपको उबासी भी आने लगती है। इसीलिए फ्रेंड्स आप आलस्य को त्याग कर उबासी की समस्या से बाहर आ जाइए और साथ ही अपने आप को एक्टिव रखिए। तो चलिए फ्रेंड्स अब जानते हैं उबासी से छुटकारा पाने के 2 आयुर्वेदिक उपचारों के बारे में। दोस्तों सबसे पहला तो है सरसों का तेल। जी हाँ दोस्तों, उबासी को रोकने के लिए सरसों के तेल में सेंधा नमक और सती हींग को अच्छी तरह से मिलाकर पूरे शरीर पर इसे मसाज करेंगे तो आपको इस उबासी की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। और दोस्तों दूसरा उपाय है धनिया। जी हाँ, इसके लिए आपको धनिया पाउडर की कुछ मात्रा को गर्म पानी के साथ लेना चाहिए। और दोस्तों उबासी कभी कभार आने के बजाय अगर आपको ये प्रॉब्लम के तौर पर हो गई है तो धनिया के 20 दानों को 1 लीटर पानी में डालकर इस पानी को उबालिए और जब पानी ठंडा हो जाए तो आप इस पानी से अपने मुंह को धो लीजिए। इससे उबासी आना खुद ही रुक जाती है और ये प्रॉब्लम से आपको हमेशा के लिए छुटकारा भी मिलता है। इसीलिए फ्रेंड्स आप दूसरे उपायों के साथ साथ आयुर्वेदिक उपचार को भी ट्राई करके ज़रूर देखिए, आपको फ़ायदा ज़रूर होगा और आपको इस बीमारी से हमेशा के लिए छुटकारा भी मिलेगा। इसीलिए फ्रेंड्स आप इन टिप्स को फॉलो करके ज़रूर देखिए। तो वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम आपका रिप्लाई ज़रूर देंगे। टिल देन ईट हेल्दी एंड स्टे फिट। बाय।